बेटू को क्या चाहिए? बेटू को ये चाहिए। बेटू को चाहिए वॉलनट्स। वॉलनट्स चाहिए इसको वॉलनट्स चाहिए लड़के को। नो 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 नो, आपस में लड़ाई नहीं करते, आपस में लड़ाई नहीं करते। ये वॉलनट किसको चाहिए? बोल मुझे दो। बोल बोल मैं मम्मी का बेटा हूँ। बोल मैं मम्मी का बेटा हूँ। मम्मी मेरे को वॉलनट्स दो। बोल मम्मी मेरे को वॉलनट दो। ऐसे कुछ भी नहीं मिलेगा। क्या चाहिए? ये वॉलनट किसको चाहिए? ये वॉलनट किसको चाहिए? बोल मम्मी। बोल मम्मी। बोल मम्मी। बोल मम्मी दो। ऐसे नहीं दूंगी। बोल मम्मी दो। ऐसे नहीं मिलेगा। बोल मम्मी दो। ऐसे कैसे मिल जाएगा? बोल मम्मी मुझे दो। बोल पहले। बोल मम्मी। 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 बोल ले ले। अच्छा ले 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 ले। ओके अच्छा ठीक है। एंजॉय एंजॉय बच्चा, एंजॉय मम्मा। ठीक है ठीक है, खा ले ठीक है। बहुत सताया हमने, बहुत सताया बेटू को। ठीक है नहीं सताते, ठीक है। ओके बाय।